ये इसके अंदर ना मेरे छोटे बेटे ने पेशाब कर दिया था इस साइड के ऊपर ना। तो फैमिली गांव में थी, तो वहाँ चेक करवाया तो वहाँ से तकरीबन 5-6 शॉप से मैंने चेक करवाया, तो वो कह रहे हैं भाई ये डेड है सेट, ये नहीं ठीक हो सकता। तो फिर भाई की शॉप की मैंने वीडियो देखी टिकटॉक पे, तो मैंने कहा चलें इधर भी ट्राई कर लेते हैं। इधर आए तो भाई ने डेड सेट को अलाइव कर दिया, और बहुत अच्छा आपका इखलाक है भाई का, और पैसे भी मुनासिब लिए। दिल मुतमिन हो गया, काम आपका अच्छा काम हो से मुतमईन है, इंशाल्लाह आइंदा भी इधर आएंगे। गया। हाँ, कोई कोई इधर आए, भाई के अखलाक और रेट हर चीज़ प्लाजो से अच्छे हैं।